अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद करता हूँ सब लोग खैर खैरियत से होंगे। और ये हैं जी हमारी मिट्ठन साहिबा और हमारे मिट्टू साहब। आज तो भाई गज़ब हो गया, हमने मिट्ठन साहिबा को और मिट्टू दोनों को नहला दिया माशाल्लाह माशाल्लाह। नहाने के बाद इनका कलर भी बहुत साफ़ सुथरा निकल आया, मगर नाराज़ हो गई ये तो हमसे। और इसने हमसे बिल्कुल बात भी नहीं करी, ना ये हमारे पास आ रही थी। इतनी देर कोशिश की मैंने इसको बुलाने की, बट ये नहीं आई। बहुत देर बाद ज़बरदस्ती इसको उठा उठा के फिर इसको प्यार किया, सेट किया, फिर जाके ये थोड़ी सी बेहतर हुई है। अब देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह अपने परों को खुजा रही है, साफ़ कर रही है और फ्रेश हो गई है। अब माशाल्लाह बिल्कुल परफेक्ट है, खुश है। बस आप लोग भी देखें ज़रा, और देख दो कि माशाल्लाह सब्सक्राइब भी कर दिया करें इनको और लाइक भी कर दिया करें। और हमारे मिट्टू के लिए दुआ कीजिएगा कि इनके ये जो परों का मामला चल रहा है, मसला चल रहा है, ये सॉल्व हो जाए। मैं इनको डॉक्टर के लेके जाऊंगा इंशाअल्लाह ज़रूर। बस आप सबकी दुआएं चाहिए। बहुत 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 शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम।